हिमालय के इन ऊंचे, खामोश और खतरनाक रास्तों से गुजरते हुए रंग बदलते इन पहाड़ों के बीच बसा है एक खूबसूरत सा गांव लग्जा। फिलहाल यहां मौसम हर पल अपना रुख बदल रहा है। इस गूंजती हुई थंडर की आवाज ये साफ बता रही है कि हवाएं अब सिर्फ चल नहीं रही बल्कि टकरा रही है। और इसके साथ आसमान से गिरती ये बर्फ हर चीज को धीरे धीरे अपने आगोश में ले रही है। तेज हवाएं और लगातार होती स्नोफॉल ये दोनों मिलकर इंसान की असली परीक्षा लेते हैं। ठंड इतनी कि शरीर का हर हिस्सा धीरे धीरे सुन्न पड़ने लगता है। और सच कहूं तो यहाँ हालात आसान बिल्कुल भी नहीं है। आगे मौसम और भी बिगड़ सकता है, लेकिन हर मौसम का एक अलग एहसास होता है और हम उसी एहसास को जीने के लिए यहाँ तक आए हैं। मैं हर किसी को ऐसे मौसम में निकलने की सलाह नहीं, क्योंकि ये सिर्फ घूमने की बात है। ये डेयरिंग और समझदारी की भी। एक गलत फैसला आपको बड़ी मुसीबत में डाल सकता है। ये रास्ते, ये मौसम, ये सफर हर किसी के लिए नहीं होते। ये उन्हीं लोगों के लिए है जो डर को महसूस करते हैं और फिर भी आगे बढ़ते हैं, जो आसान रास्ते नहीं बल्कि मुश्किलों से भरे रास्ते चुनते हैं। और शायद इसी एहसास के लिए कुछ लोग आज भी ऐसे मौसम में निकल पड़ते हैं। ये समझे क्या? यहाँ की ये सड़कें सिर्फ एक रास्ता नहीं है, ये एक एहसास है। हर मोड़, हर घुमाव जैसे आपको एक नई दुनिया में ले जाता है, जहां हर सेकंड कुछ बदलता है और हर नजारा आपको रोक लेने की ताकत रखता है। चारों तरफ फैले ये पहाड़, ये घाटियां और इनके बीच से गुजरती ये पतली सी सड़क, ऐसा लगता है जैसे आप किसी फिल्म का हिस्सा बन चुके हो, जहां कुछ भी नकली नहीं है, सब कुछ असली है, रॉ है और बेहद खूबसूरत। कहीं पर आसमान एकदम साफ है, दूर दूर तक हर चीज साफ नजर आती है। हर पहाड़, हर चोटी अपनी पूरी खूबसूरती के साथ सामने खड़ी होती है। और फिर अचानक मौसम अपना रंग बदल देता है। धुंध धीरे धीरे इन रास्तों को, इन पहाड़ों को अपने अंदर समेटने लगती है। अब जो साफ दिख रहा था वो धुंधला पड़ने लगता है, और जो धुंधला था वो पूरी तरह गायब। बस बचता है तो सिर्फ एक एहसास, जैसे ये पहाड़ आपके साथ कोई खेल खेल रहे हों, कभी खुद को दिखाते हैं और कभी आपसे छुप जाते हैं। ये रास्ते, ये बदलते हुए नज़ारे और ये अनप्रेडिक्टेबल मौसम, ये सब मिलकर एक ऐसी कहानी बनाते हैं जो हर किसी को समझ नहीं आती। ये वो एहसास है जिसे कैमरा पूरी तरह कैद नहीं कर सकता। इसे सिर्फ यहां आकर खुद जीना पड़ता है।
ये सिर्फ खूबसूरत नहीं है, ये जिंदा, हर एक फ्रेम, हर एक सीन जैसे आपको कुछ कहना चाहता है। कभी ये सुकून देता है तो कभी अंदर एक अजीब सी बेचैनी भी जगा देता है, क्योंकि इतनी खामोशी में आप खुद से भी मिलते हो। इतना लाजवाब, इतना अलग कि यहां आकर समझ आता है खूबसूरती सिर्फ देखने की चीज नहीं है, ये महसूस करने की चीज है। और अब सामने धीरे धीरे धुंध के उस पार नजर आ रहा है लंगजा विलेज। पहाड़ों की गोद में बसा एक छोटा सा गांव, लेकिन एहसास बहुत बड़ा। ये सब धुंध में छुपा हुआ था। और अब जैसे ही मौसम ने थोड़ा सा साथ दिया, लंगजा अपने पूरे रूप में सामने आ गया। ऐसे मौसम में लंगजा का नजारा सच में कुछ अलग ही होता है। न कोई शोर, न कोई भीड़, बस ठंडी हवाएं, चारों तरफ फैली खामोशी और पहाड़ों के बीच ये शांत सा गांव। ये वही जगह है जहां हर चीज धीमी है। यहां वक्त भी जैसे थोड़ा रुक कर चलता है। जरा ध्यान से देखो इन घरों को, इन रास्तों को, इन पहाड़ों को। ये सिर्फ नजारे नहीं है, ये एक जिंदगी है जो शहरों से बिल्कुल अलग है। और ऐसे मौसम में जब धुंध कभी आती है और कभी चली जाती है, तो लंगजा हर बार एक नया चेहरा दिखाता है। कभी ये पूरी तरह साफ दिखता है और कभी बस इसका एहसास ही रह जाता है। और आखिरकार हम पहुंच चुके हैं स्पीति की उस खास जगह पर जिसे जाना जाता है हाईएस्ट फॉसिल्स विलेज के नाम से। समुद्र तल से हजारों फीट ऊपर इन बर्फीले पहाड़ों के बीच, जहां आज भी लाखों साल पुराने फॉसिल्स इस जमीन में छुपे हुए हैं। सोचो, जहां आज ये सूखे पहाड़ भी, वहां समुद्र हुआ करता था। और आज हम उसी जमीन पर खड़े हैं जहां वक्त ने अपनी सबसे पुरानी कहानियां छुपा कर रखी है। ये वक्त का एक टुकड़ा है जो आज भी इन पहाड़ों के बीच खामोशी से जिंदा है। काफी तेज बर्फीली हवाएं चल रही है और इनके साथ लगातार होती है स्नोफॉल। यहाँ खड़ा रहना भी आसान नहीं है। हवा इतनी ठंडी है कि चेहरे पर पड़ते ही उसकी चुभन साफ महसूस होती है और शरीर धीरे धीरे सुन्न पड़ने लगता है। लेकिन इन सब के बावजूद कुछ लोग हैं जो इस मौसम को सिर्फ देख नहीं रहे, बल्कि इसे जी रहे हैं। ये वही टूरिस्ट है जो इस वक्त लंगजा के सबसे पॉपुलर प्लेस पर बुद्ध स्टैचू के पास अपनी यादों को कैद कर रहे हैं। सामने ऊंचाई पर विराजमान भगवान बुद्ध की ये विशाल प्रतिमा, जो इस पूरे गांव को एक अलग ही शांति का एहसास देती है। बर्फ गिर रही है, हवाएं चल रही है और इनके बीच शांत मुद्रा में बैठे बुद्ध, जैसे ये सब कुछ बहुत पहले से जानते हो। कहा जाता है कि लंगजा का ये बुद्ध स्टैच्यू पूरे गांव की रक्षा करता है और इस कठोर मौसम में भी एक सुकून, एक संतुलन बनाए रखता है। यहाँ आने वाला हर इंसान कुछ पल के लिए रुक जाता है, चाहे फोटो के लिए या खुद को महसूस करने के लिए। और ऐसे मौसम में भी इन टूरिस्ट को ठंड, हवा, बर्फ, सब कुछ नजरअंदाज करके बस अपने इस पल को यादगार बना रहे हैं। आज का रास्ता आज किसी से कुछ कहना नहीं, आज बस चलना है चुपचाप। कंधे पे बैग, दिल हल्का सा,
सामने खुला हुआ हर एक रास्ता। जो पीछे था वो यादों में रहे, आज का दिन है सिर्फ मेरा। कल की फिक्र कल देखेंगे, अभी तो सांसें भी मुसाफिर है यहाँ। आज का रास्ता मेरा घर है, आज की धूप मेरी छाँव। जो मिल जाए वही काफी है, जो छूट जाए उससे जाने दो अब। हर मोड़ कुछ नहीं मांगता, बस थोड़ी सी हिम्मत चाहता है। जो रुक रुक कर जीते हैं लोग, उनसे चलना नहीं सिखाया जाता है। मैं भी कभी डरता था शायद, पर आज डर पीछे रह गया। जब पैरों ने भरोसा सीख लिया तो दिल भी आगे बढ़ गया। आज का रास्ता मेरा घर है, आज की हवा मेरी आवाज। जो थाम ले वही अपना है, जो छोड़ दे वही बेहज़ार। जिंदगी रोज मंजिल नहीं देती, कभी कभी रास्ता ही काफी होता है। सूरज ढले तो ढलने दूं, रात आए तो जाग लूं। जो पल हाथ में है अभी, उसी में पूरी उम्र काट लूं। आज का रास्ता मेरा सच है, आज का सफर मेरी पहचान। कल अगर कुछ भी ना मिले तो भी आज पूरा जहां। मैं मंजिल की जल्दी में नहीं, मैं जिंदगी के साथ चल रहा हूँ। मैं सागर हूँ और आज का रास्ता